आज एक नए पौधे से हम परिचय कराते हैं जिसमें पत्ते त्रिशूल की तरह दिख रहे हैं। देखिए ये त्रिशूल है, त्रिशूल नुमा पत्ते इस पौधे में। क्या ये पौधे कुछ कहना चाह रहा है? देखिए देखिए पत्ते देखें, देखिए कितने अच्छे दिख रहे हैं। देखिए देखिए ये देखिए हर पत्ते इसके त्रिशूल नुमा है। देखिए ये साक्षात त्रिशूल प्रकृति